तो अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हमारे गाड़ी में बहुत बड़ी दिक्कत आ चुकी है और हम लोग फंस चुके हैं। आप सोचोगे क्या दिक्कत आई है। हमारी गाड़ी में जो बैटरी है वो डाउन हो चुकी है। इससे पहले भी कई बार हो चुकी है। मेरी बहन का स्कूल है, उसके स्कूल के पास नए स्कूल के पास भी गाड़ी बंद हो चुकी है कई बार। तो इसीलिए हमें लग रहा है कुछ तो दिक्कत आई है गाड़ी में। लगाया फिर स्टार्ट हुई है जी गाइस। और अभी हम लोग चेक करा रहे हैं कि गाड़ी में क्या दिक्कत आई है। तो वही चेक करा रहे हैं अभी। आइए आपको दिखा दे। बोनट खुला हुआ है कि गाइस, बोनट खुला हुआ है। वहाँ पे काम चल रहा है गाड़ी का और पता ही नहीं चल रहा है कि गाड़ी में आखिर ऐसा क्या हुआ है। मुझे ये पता बैटरी डाउन हो गई, लेकिन ऐसा हुआ क्या है। मुझे लगा था कि गाड़ी में जो वो नीचे जो इंजन होता है जिससे धुआं निकलता है उसमें कुछ फंसा होगा। मैंने उसमें से किया, उसमें कुछ था नहीं, तो इसका मतलब बैटरी खराब हो गई है। अब गाइस आप ही कोई सॉल्यूशन बताइए। हम लोग कुछ कर ही नहीं सकते। अब क्या करें हम लोग। हम लोग यहाँ पे आए थे, क्या इतना अच्छा मौसम। हाँ गाइस, वो बताना भूल गया। आज इतना अच्छा मौसम था तो हम लोग यहाँ आए थे बन मक्खन खाने, क्योंकि हमने घर पे चाय नहीं पी थी, इसलिए हम लोग यहाँ फंस चुके हैं। ये देखिए गाइस रास्ता, और देखिए वो देखिए गाइस जहाँ पे जो गयास कार एसी लगा, यहीं से ये सारे बंदे आए हैं। और वो जो है वो मेरे बाबा हैं। और उधर देखिए काम चल रहा है। अभी हम लोग पता नहीं क्या करेंगे। अभी हम लोग क्या करें। हम रिक्शे से भी नहीं जा सकते। रिक्शा इधर मिलेगा भी कहाँ। जैसे वो परेशान हो गया। अब हम करें क्या। हम लोग आते ही ना। अगर हमें पता होता कि गाड़ी की बैटरी डाउन हो जाएगी तो हम लोग आते ही ना। बताइए, गाड़ी की बैटरी डाउन हो गई गाइस, अब क्या करें हम लोग। गाइस हम आपको दिखा दे 3 या 4 पता नहीं कौन से 3 लड़के हैं। वो दो लड़के वो ठीक कर रहे हैं। 2 लड़के हैं जो वो अरे गाइस देखिए स्टार्ट हो रही है। देखिए हो सकता है स्टार्ट हो रही हो। गाइस गाड़ी स्टार्ट हुई नहीं गाइस, नहीं हो रही। लगता है बैटरी ही चली गई है। नई बैटरी लगवानी पड़ेगी। ओ गाइस स्टार्ट हो गई। अल्लाह का शुक्र। गाइस आपने क्या सॉल्यूशन निकाला जो हमारी गाड़ी स्टार्ट हो गई। ये आप कमेंट करके बताइएगा। ये क्या हुआ। मतलब गाड़ी चमत्कार हो गया। गाड़ी में ना बैटरी लगी ना कुछ लगा। तो चलिए